हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। आज हम पढ़ रहे हैं परसेंटेज। क्या? परसेंटेज, प्रतिशत। और परसेंटेज में कौन सा टाइप पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे, आपको एग्जाम में एक क्वेश्चन हमेशा आता है, प्राप्तांक और पूर्णांक। कि किसी परीक्षा में कोई विद्यार्थी परीक्षा देता है, उसके इतने अंक प्राप्त होते हैं, यदि उसे 20 अंक और ज़्यादा प्राप्त होते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं बच्चों। तो आइए, और ये वीडियो देखने के बाद आप किसी भी बुक से क्वेश्चन निकाल लेना, आप बिल्कुल बिना पेन उठाए उस क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 1 पढ़िए आप, और फिर करने की कोशिश करो, और फिर मैं आपको चीज़ें समझाता हूँ। क्वेश्चन नंबर 1 है, एक परीक्षा में पास होने के लिए न्यूनतम 36% अंक प्राप्त करने हैं। कितने? मिनिमम अंक कितने हैं? मिनिमम मार्क्स हैं कितने परसेंट? बोलो बेटा। 36%। कितने परसेंट? 36%। लेकिन मैं आपसे एक बात पूछूं कि किसी भी परीक्षा में आपको मैक्सिमम अंक कितने दे रखे होते हैं? तो आप बोलोगे कि सर किसी भी परीक्षा में हमारे अधिकतम अंक होते हैं 100%। अधिकतम अंक कितने होते हैं बेटा? 100% होते हैं। मैक्सिमम मार्क्स कितने होते हैं? मैक्सिमम मार्क्स होते हैं बेटा 100%। बोलो, होते हैं या नहीं? अब आप आगे क्वेश्चन पढ़िए। आपको दे रखा है, एक विद्यार्थी ने 113 अंक प्राप्त किए। मिनिमम अंक है 36%, मतलब उसके 36% आएंगे ना, तो ही वो क्या होगा? पास होगा वो। यदि उसके इससे 36% से कम आएगा तो फेल हो जाएगा, और इससे ज़्यादा आएगा तो उसकी अच्छी परसेंटेज बन जाएगी। अब क्वेश्चन कह रहा है कि एक विद्यार्थी 113 अंक प्राप्त करता है। कितने अंक प्राप्त करता है? 113 अंक प्राप्त करता है, और वह 85 अंकों से फेल हो जाता है। कितने अंकों से फेल हो जाता है? 85 अंकों से फेल हो जाता है। तो मैं आपसे एक बात पूछूं कि उसके आ रहे हैं कितने नंबर? 113 नंबर। कितने नंबर आ रहे हैं? तो आप बोलोगे 113 नंबर आ रहे हैं। लेकिन मैं ये पूछूं कि उसको पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए? उसको पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए? तो आप कहोगे कि सर 113 नंबर तो आ रहे हैं, और वह 85 अंकों से फेल हो जा रहा है। कितने अंकों से फेल हो रहा है वो? 85 अंकों से। तो यदि इनको जोड़ेंगे हम 8, 9, 1, यदि उस बच्चे के 198 नंबर आ रहे हैं, यदि उसके 198 नंबर आ रहे हैं, तो वो बच्चा 36% से क्या हो जाएगा? पास हो जाएगा। कितनी परसेंट से पास हो जाएगा वो? 36% से हो जाएगा या नहीं? बोलो, ये चीज़ समझ में आई या नहीं? आपको दिया हुआ है कि एक बच्चे के 113 नंबर आ रहे हैं, और वह 98 नंबर से फेल हो जा रहा है। तो मैं 98 या 85 नंबर, कितना? 85 नंबर, 85 अंकों से क्या हो जा रहा है? फेल हो जा रहा है। तो मैं आपसे पूछूं कि 113 में कितने अंकों से फेल हो रहा है वो? 85। तो 198 नंबर यदि उसके आ जाते हैं, तो उसके कितने परसेंट आ जाएंगे? 36%। वो पास हो जाएगा ना। तो 36% की वैल्यू हमें क्या दे रखी है? 198 अंक। 36% की वैल्यू कितनी दे रखी है? 198 अंक। अब मैं आपसे पूछूं कि 1% की वैल्यू कितनी होगी? तो आप बोलोगे कि 198 बटे 36। 198 बटे 36। लेकिन हमें क्या ज्ञात करना है बेटा? मैक्सिमम मार्क्स। क्या ज्ञात करना है? अधिकतम अंक। अधिकतम अंक। तो अधिकतम अंक कितने होते हैं? 100%। कितने? 100%। 1% की वैल्यू है अपनी 198 बटा 36। कितनी? 198 बटा 36। तो हमें 100% ही ज्ञात करनी है, तो इसे किससे? 100 से गुना कर देंगे। 18 के फाड़े से एक बार, ये 2 बार, इसको काट दीजिए 50 बार। तो अपने मैक्सिमम अंक कितने आ जाएंगे? 550 अंक। कितने? 550 अंक। समझ में आई बात? अब इस क्वेश्चन को आपको मैंने आपको चीज़ें समझानी है, इसलिए मैं इतनी चीज़ें लिख रहा हूँ बेटा। नहीं, आप क्या करोगे एग्जाम में? किस प्रकार करोगे मैं बताता हूँ। एग्जाम में आप करोगे कि हमें 36% दे रखा है। 36% की वैल्यू आप निकाल लोगे कि वह 113 अंक प्राप्त कर रहा है और 85 अंकों से फेल हो जा रहा है। 113 अंक प्राप्त कर रहा है और 85 अंकों से फेल हो जा रहा है, तो 36% हमें पास होने के लिए चाहिए। तो हमारा आ जाएगा 36% की वैल्यू 198 अंक, और हमें ये किसकी आ गई?
36% की वैल्यू कितनी आई है 198 अंक, तो हमें चाहिए 100% की। आप डायरेक्ट गुना करोगे और आपका आंसर आ जाएगा कितना 550, कितना 550 अंक। ठीक है, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर 2 पे, पढ़िए क्वेश्चन नंबर 2 को। क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है कि एक उम्मीदवार को किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 40% अंक प्राप्त करने जरूरी है। कितने परसेंट अंक प्राप्त करने जरूरी है? 40%। और ये 40% क्या हो गए? ये 40% हो गए कि उस उम्मीदवार को मिनिमम कितने परसेंट अंक चाहिए? 40% अंक तो चाहिए ही चाहिए पास होने के लिए। ठीक है, आगे क्वेश्चन कर रहा है कि यदि उसे 220 अंक प्राप्त करने वाला उम्मीदवार 20 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, आपको कहा है कि उसे कितने परसेंट अंक चाहिए? 40% अंक चाहिए। लेकिन उस उम्मीदवार के 220 अंक आ जाते हैं। कितने अंक आ जाते हैं? 220 अंक तो आ जाते हैं एग्जाम में, लेकिन मेरे बच्चों वो हो जाता है 20 अंकों से फेल। 20 अंकों से क्या हो जाता है? फेल हो जाता है। 20 अंकों से क्या हो जाता है? फेल हो जाता है। तो मैं आपसे यहाँ से एक बात पूछूं कि उसको पास होने के लिए कितने अंक चाहिए? उसको पास होने के लिए कितने अंक चाहिए? तो आप बोलोगे कि सर उसके 220 आ रहे हैं, लेकिन वह फेल हो जाता है 20 अंकों से, तो उसके यदि 240 नंबर आ जाते हैं तो वह 40% से क्या हो जाता है? 40% से क्या हो जाता है? पास हो जाता है। ठीक है, अब हमें क्या ज्ञात करना है? इसमें हमें ज्ञात करना है कि उस परीक्षा में अधिकतम अंक क्या थे, मैक्सिमम मार्क्स हमें ज्ञात करने हैं। मैक्सिमम मार्क्स हमें ज्ञात करने बेटा। ये किसकी वैल्यू है? तो आप बोलोगे कि ये है 40% की वैल्यू। क्यों? क्योंकि 40% की वैल्यू इसलिए है क्योंकि उसके परसेंटेज में उसको 40% प्राप्त करने हैं यदि उसे पास होना है तो। और अंकों में हम बात करें तो उससे 240 अंक प्राप्त करने हैं कब? यदि उसे पास होना है तो। 40% की वैल्यू 240, 1% की वैल्यू 240/40। और हमें क्या ज्ञात करना है? मैक्सिमम मार्क्स कितने होते हैं? 100%। तो हम लिख देंगे 240/40। यहाँ से काटेंगे 4 के फाड़े से 6 बार इंटू 100, तो कितना आ गया हमारा? 600 अंक। कितने आ गए हमारे? 600 अंक। कितने? उस परीक्षा के मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं? 600। कितने मैक्सिमम मार्क्स आए हमारे? 600 अंक। ठीक है, उसी प्रकार का क्वेश्चन था। आइए इससे अगला क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन नंबर 3। मैंने आपको चीज़ें समझानी है तो मैं इतनी चीज़ें लिख रहा हूँ, आपको इतनी चीज़ें लिखने की जरूरत है नहीं, आपको तो डायरेक्ट उत्तर बताने हैं। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है? क्वेश्चन नंबर 3 है किसी परीक्षार्थी को परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए 40% अंक प्राप्त करने हैं। किसी परीक्षार्थी को परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए 40% अंक प्राप्त करने हैं। अच्छा, कितने अंक? मिनिमम मार्क्स कितने हैं? 40%। अरे मिनिमम मार्क्स वही तो होते हैं जिसको कम से कम इतने तो प्राप्त करने ही है यदि उसे पास होना है तो। अच्छा, यदि वह 180 अंक प्राप्त करता है, वह कितने अंक प्राप्त करता है? 180 अंक प्राप्त करता है। 180 अंक प्राप्त करता है तो वह इन अंकों के बराबर अंकों से क्या हो जाता है? फेल हो जाता है। क्या कहा है उसने कि वह 180 अंक प्राप्त करता है तो वह बराबर अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। बच्चों, वह 180 अंक तो प्राप्त करता है लेकिन वह इसके बराबर अंकों से ही क्या हो जाता है? फेल हो जाता है। तो कितने अंकों से फेल होता है वो? 180 अंकों से ही फेल हो जाता है। तो मैं उसको पास होने के लिए कितने अंक चाहिए ये बताइए? उसको पास होने के लिए कितने अंक चाहिए? तो आप बोलोगे कि उसके 180 अंक तो आ रहे हैं, उसके 180 अंक तो आ रहे हैं, लेकिन
उसको कितने अंक और चाहिए, उसको कितने अंक और चाहिए, तो आप बोलोगे 180 अंक और चाहिए। तो उसको पास होने के लिए अंक चाहिए 360। कितने अंक चाहिए, 360। लेकिन मैं प्रतिशत में बात करूं तो आप बोलोगे कि उसको 40% अंक चाहिए, उसको 40% अंक चाहिए। तो यहाँ से आप लिख दोगे 40% की वैल्यू हमारी आ गई 360। 1% की वैल्यू यहाँ से लिख दोगे 360/40। और हमें कितनी परसेंट की वैल्यू चाहिए, हमें 100% की वैल्यू चाहिए, क्योंकि हमारे मैक्सिमम मार्क्स कितने होते हैं, मैक्सिमम मार्क्स होते हैं बेटा 100%। कितने होते हैं, 100%। तो यहाँ से 100 से गुना कर देंगे। तो कितने आए मैक्सिमम मार्क्स, 900 अंक। कितने आए, बोलो 900 अंक। कितने आए, 900 अंक। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, पढ़िए आप क्वेश्चन, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन पढ़िए। इससे अगला क्वेश्चन है, 300 अंकों की एक परीक्षा में एक छात्र को 75 अंक मिलते हैं। अब की बार क्या कहा है कि एक एग्जाम है, उसके मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, मैक्सिमम मार्क्स है 300। मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, 300, मतलब पूर्णांक है 300। 300 में से आपको नंबर लाने हैं। तो क्या कहा है, एक छात्र को 75 अंक मिलते हैं। एक छात्र को कितने अंक मिलते हैं, 75 अंक। प्राप्तांक है ये, क्या है, प्राप्तांक। कितने अंक, 75 अंक। 75 अंक प्राप्त करता है। अगर उसने 6 अतिरिक्त अंक पाए होते, क्या कहा, यदि उसने 6 अंक और प्राप्त किए होते तो वह उत्तीर्ण होने योग्य प्रतिशत प्राप्त कर लेता। क्या, उसके कितने अंक आ रहे हैं बेटा, उसके आ रहे हैं 75 अंक। कितने अंक, 75 अंक। लेकिन बात वो ही है, वह 6 अंकों से क्या हो जा रहा है, वह 6 अंकों से फेल हो जा रहा है। कितने अंकों से, 6 अंकों से क्या हो जाता है, फेल हो जाता है। कितने अंकों से, 6 अंकों से। उसने कहा इस प्रकार है कि यदि उसने 6 अंक अतिरिक्त पाए होते तो वह पास होने योग्य प्रतिशत बना लेता। कितनी प्रतिशत, पास होने योग्य प्रतिशत। तो उसका मतलब यही तो है कि उसके 6 अंक और आ जाते तो वह पास हो जाता। तो 6 अंक और आएंगे तो कितने आ गए, 81 अंक। कितने आ गए, 81 अंक। ठीक है। तो उसने कहा है उत्तीर्ण होने योग्य प्रतिशत क्या है, उत्तीर्ण होने योग्य प्रतिशत क्या है। तो अब आपको सीधी परसेंटेज निकालनी है। कितने अंक प्राप्त हो रहे हैं उसके, 81। कितने में से, 300 में से। 100 होगा, 2 0 से 2 0, 3 के फाड़े से कितनी बार, 27 बार। कितनी बार, 27 बार। कितनी बार, 27 बार। तो कितनी परसेंटेज चाहिए उसे पास होने के लिए, उसको पासिंग मार्क्स, पासिंग परसेंटेज चाहिए 27%। पासिंग परसेंटेज कितनी होगी, 27%। ठीक है। आ जाओ अगले क्वेश्चन पे। आपको चाहे कोई एग्जाम हो, रेलवे हो, एनटीपीसी हो, एसएससी, सीडीएस, हर प्रत्येक एग्जाम में से क्वेश्चन अलग अलग प्रकार से पूछे जाते हैं। स्टेट एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं बच्चों। तो आइए क्वेश्चन नंबर देखिए आप 5। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, क्वेश्चन नंबर 5, एक परीक्षार्थी ने कितने अंक, 30% अंक प्राप्त किए। ये लीजिए 30% अंक क्या किए उसने, प्राप्त किए। तो वह 108 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। मेरे बच्चों 108 अंकों किससे क्या हो गया, वो 108 अंकों से हो गया वो फेल। क्या हो गया, 108 अंकों से फेल। लेकिन उसी ने 52% अंक प्राप्त किए। उसी ने नहीं, इसमें क्वेश्चन में दे रखा दूसरे विद्यार्थी ने 52% अंक प्राप्त किए। अच्छा, लेकिन और जो 52% अंक प्राप्त कर रहा है ना, वह कितने अंकों से पास हो जा रहा है, वह हो जा रहा है 24 अंकों से पास। क्वेश्चन ये कह रहा है कि यदि एक विद्यार्थी के 30% बनती है ना, तो उसके कितने अंक कम पड़ रहे हैं, उसके 108 अंक
माइनस है, उसके 108 अंकों से वो फेल हो रहा है। लेकिन जिस विद्यार्थी के 52% अंक आते हैं, जिस विद्यार्थी के 52% अंक आते हैं, तो उसके पासिंग मार्क्स से कितने अंक अधिक आते हैं, तो आप बोलोगे उसके 24 अंक अधिक आते हैं। ठीक है, मैं चीज़ें समझा पाया होगा, आप समझ पाए होंगे बच्चों। अब मैं आपसे पूछूं कि हम ये मान लेते हैं कि जिस विद्यार्थी के 30% अंक आ रहे थे, जिस विद्यार्थी के 30% अंक आ रहे थे, उसी विद्यार्थी के 52% अंक आए हैं, उसी विद्यार्थी के क्या आए हैं, 52% अंक आए हैं। तो मैं आपसे पूछूं कि यदि उसके 52% अंक आते हैं और 30% अंक आते हैं, तो इनके बीच का डिफरेंस कितना परसेंट होगा, तो आप बोलोगे कि इनके बीच का डिफरेंस हो जाएगा 22%। इनके बीच का डिफरेंस कितना हो जाएगा, 22%। लेकिन अब हम अंकों की बात करें तो वह पहले 108 अंकों से फेल हो रहा था, अब उसके 24 नंबर ज़्यादा आ रहे हैं, तो यहाँ डिफरेंस कितना होगा, तो यहाँ आप बोलोगे कि 108 + 24 कितना हो जाएगा, 132 अंक। 100 यहाँ माइनस हटा दीजिए, आप कन्फ्यूज हो जाओगे, कितने हो जाएगा, 132 अंक, 132 अंक। तो हमें 22% की वैल्यू कितनी मिल गई, 132 अंक। हमें 1% की वैल्यू चाहिए थी, तो 132/22, 132/22। आप काटोगे इसको कितनी बार, 11 से, 2 बार, 11 से 1 2 और 6, तो 1% की वैल्यू कितनी आ गई, 6 अंक। 1% की वैल्यू कितनी आ गई, 6 अंक। और आपसे कहा है कि उसको उत्तीर्ण होने के लिए कम से कम कितने प्रतिशत चाहिए, उसको उत्तीर्ण होने के लिए कम से कम कितने प्रतिशत चाहिए। मैं पूछूं आपको 1% बराबर कितने अंक हुए, तो आप बोलोगे 1% बराबर 6 अंक हुए। 1% बराबर कितने अंक हुए, 6 अंक हुए। तो मैं पूछूं आपको 108 अंक बराबर कितने परसेंट होंगे, तो आप 6 का भाग देंगे 1 बार, 4 बचा, 8 बार, कितने हुए, 18%। 108 अंकों का कितना प्रतिशत हुआ, तो आप बोलोगे 108 अंकों के बराबर होगा हमारा 18%। 108 अंकों के बराबर कितना होगा, 18%। उसके 30% पहले से आ रहे थे और कितने कम पढ़ रहे थे, 18%। तो उसको पास होने के लिए कितने अंक चाहिए, कितने परसेंट चाहिए, 30% + 18%। 30% + 18%, तो कितना होगा हमारा 48%। कितने परसेंट, 48%। 48% कम से कम अंक आएंगे ना, तो वहाँ विद्यार्थी क्या होगा, पास होगा। कितने अंकों से, बराबर अंकों से, मिनिमम अंकों से। क्वेश्चन नंबर 6 पढ़िए। फिर मैं आपको सोल्व कराता हूँ क्वेश्चन नंबर 6। देखो एक बार क्वेश्चन नंबर 6 को। कहा है एक तिमाही परीक्षा में एक विद्यार्थी को 30% अंक प्राप्त हुए। एक तिमाही परीक्षा में एक विद्यार्थी को 30% अंक प्राप्त हुए, चाहे तिमाही हो चाहे 12मासी हो, कोई सी परीक्षा हो, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। तो कितने परसेंट अंक प्राप्त हुए, 30% अंक प्राप्त हुए। अच्छा, और क्या कहा है, वह 12 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। कितने अंकों से, यदि उसके 30% अंक आते हैं ना, तो वह कितने अंकों से फेल हो जा रहा है, 12 अंकों से। 30% अंक प्राप्त होते हैं तो दोस्तों वह 12 अंकों से फेल हो जाता है। कितने अंकों से, 12 अंकों से। लेकिन आगे उसने कहा है कि यदि उस विद्यार्थी को 40% अंक प्राप्त हुए तो उसको न्यूनतम अंकों से 28 अंक ज़्यादा मिलते हैं। यदि उसको 40% अंक प्राप्त होते हैं तो न्यूनतम अंकों से 28 अंक ज़्यादा प्राप्त होते हैं। यदि उसको 30% प्राप्त हुए हैं ना, तो वो 12 अंकों से फेल होता है। लेकिन उसको यदि 40% प्राप्त होते हैं तो 28 अंक ज़्यादा आते हैं। क्वेश्चन में क्या पूछा है, तो उस परीक्षा का पूर्णांक कितना है, मैक्सिमम मार्क्स कितना है, पूछा है हमें मैक्सिमम मार्क्स। ठीक है, अब आप वही, इससे पिछले वाला सेम क्वेश्चन बन गया है।
30% आता है 12 अंकों से फेल हो जाता है, 40% आता है 28 अंकों से ज़्यादा आ जाते हैं, पास होने मिनिमम मार्क्स से 28 अंक ज़्यादा आ जाते हैं। मैं यहाँ डिफरेंस पूछूँ तो आप बोलोगे 10%, यहाँ डिफरेंस पूछूँ तो यहाँ है बच्चों उसके 12 अंक कम आ रहे हैं और यहाँ 28 अंक ज़्यादा आ जा रहे हैं, तो डिफरेंस हो जाएगा 38 अंक, 38 अंक। अब हमें कितने परसेंट की वैल्यू चाहिए? 100% की। यहाँ 10% है, एक जीरो लगा दीजिए, तो इधर भी क्या लगा दीजिए, एक जीरो। कितना आ गया? 380, 380। ठीक है। आगे देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, मैक्सिमम मार्क्स कितने आए? 380। क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 है, एक छात्र को पास होने के लिए कुल अंक का 33% अंक प्राप्त करना है। एक छात्र को या एक छात्रा कोई भी हो, उससे हमें मतलब है नहीं। एक छात्र को कितने परसेंट अंक प्राप्त करने हैं? मिनिमम मार्क्स का क्या मतलब होता है? क्या मतलब होता है रे? कि कम से कम उसको इतने नंबर तो लाने ही है, नहीं तो वो फेल हो जाएगा, वापस उसे उसी कक्षा में बैठना पड़ेगा। 33% अंक प्राप्त करता है, उसे कुल अंक का 25% अंक प्राप्त होता है और वह 40 अंकों से असफल हो जाता है। इतने नंबर तो बेटा प्राप्त करने हैं, उसको प्राप्त करने है ही, जरूरी है, लेकिन उसके कितने नंबर आ रहे हैं? उसके 25% अंक आ रहे हैं। कितने परसेंट? 25% अंक। कितने परसेंट? 25% अंक। और वह फेल हो जाता है कितने नंबरों से? 40 नंबरों से, 40 अंकों से। अब आपके सामने कहानी है। क्या कहानी है? कि एक बच्चे को 33% अंक लाने थे। कितने अंक लाने थे? 33%। लेकिन उसके आए हैं बेचारे के 25%। कितने परसेंट? 25%। तो कितने परसेंट कम आए हैं? कितने परसेंट कम आए हैं? तो आप बोलोगे कि सर उसको लाने थे 33%, आए हैं 25%, तो उसके 8% कम आए हैं। कितने परसेंट? 8% नंबर कम आए हैं। कितने परसेंट कम आए हैं? 8%। और मैं पूछूँ आपको उसके कितने कम अंक आए हैं पास? यदि वह आपको क्वेश्चन में साफ साफ कहा है कि वह 40 अंकों से फेल हो जाता है। कब? जब उसके 25% अंक आते हैं। जब उसके 25% अंक आते हैं। तो यहाँ देखो ना, 33% या 25% आने में 8% कम आ रहे हैं। कितना परसेंट? 8%। और वैसे यदि हम अंकों की बात करें तो उसके कितने अंक कम आ रहे हैं? 40 अंक। 1% की वैल्यू कितनी? 5 अंक। 1% की कितनी वैल्यू आई? 5 अंक। आपसे क्या कहा है? कुल अंक बताओ। कुल अंक बताओ, मैक्सिमम मार्क्स बताओ। मैक्सिमम मार्क्स पूछा है, तो मैक्सिमम मार्क्स कितने होते हैं? 100%। कितने? 100%। 1% की वैल्यू 5, 1% की वैल्यू 5, तो 100% की वैल्यू 500। कितनी? कैसे आई पता है क्या? 1% की वैल्यू कितनी? 5, तो 100% की वैल्यू कितनी हो गई? 500। सीधी सी। यहाँ 2 जीरो चिपका दो, यहाँ 2 जीरो लगा दो। 1% की वैल्यू 5 थी, तो 100% की वैल्यू कितनी? 500। ठीक है। तो बच्चों, मैंने आपको 7 या 8 क्वेश्चन करवाए हैं। आप इनको एक बार या 2 बार देखिए, अच्छे से समझिए, और फिर आप किसी भी किताब में से कॉम्पिटिटिव एग्जाम की कोई भी किताब हो दुनिया की, आप उसमें से क्वेश्चंस को देखिए। इस टाइप के आप बिना पेन उठाए इन क्वेश्चंस को कर रहे होंगे। मात्र 2 या 3 सेकंड्स के अंदर इन क्वेश्चन को सोल्व करेंगे आप। ठीक है। आइए अब नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं अगले टाइप लेके। धन्यवाद। ओके।